वेलकम जगा ब्लॉग्स केमती छंदी भल छन तो सब आज वीडियो आज छोट प्लान ब्लॉग अच्छी अनबॉक्सिंग ब्लॉग है आज माने मोर माउंट आसूची आज देखिया चलतु देखिए माउंटा केमती देखा जाऊँ केमती ना चलतु वीडियो देखिए एंजॉय। तो आज मोर आसला मोर माउंट आसला फाइनाली देखो ये सांगड़ा मगेला ता नाटा थो ये हाँ ये और तार नाटा का पाऊनी हाँ ये अच्छे हाँ देखो आज मुझे अनबॉक्सिंग करी माउंट को माउंट ये मो हेलमेट लगे ये ब्लॉग चलते देखिए चलतु अनबॉक्सिंग ये मो सांग बसी ये से फिटोज तार बस ये बेस्ट फ्रेंड ये फिटोज देखते तार स्लीप देखते ये देखते ये अमेज़न माउंट देखो गाइस तार ये जिनस देखो तार ये पार्ट सब ये नट बोल्ट सब तार अच्छे तार मोबाइल थोड़ा ये तार जिन सब लगी सेट हम तार अठाटा तार लगी देखो आम फिटिंग कर हेलमेट हेलमेट चलते देखिए भाई मैंने देखो सब फिटिंग होगा सब रेडी होगा माउंट फाउंट रेडी देखो ये जगह उपर हेलमेट लगे हेलमेट उपर देखो आज जो परदिन टू ब्लॉग स्टार्ट नेक्स्ट संडे ब्लॉग स्टार्ट हम देखो आज छोटिया ब्लॉगटा था अनबॉक्सिंग ब्लॉगटा देखो वीडियो जो भल लगुच लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करदे आउ नेक्स्ट ब्लॉग संडे आसो देखिए सही हिसाब से थैंक फॉर वाचिंग।